ओह शिट, ऊपर सुपर सुपर से धुआं नहीं है, बादल है। बादल है, ये धूल धूल धूल। धुआं किधर है? तो बादल किस तरफ? जहरा से है, 1 घंटे पहले का फोन आया मुझे। जहरा में बिल्कुल काला हो गया, काले बादल। ओह शिट, तो मिट्टी भी है इसमें। हाँ, मिट्टी भी है। ओह घर कहाँ निकलता है? बहुत तेज आ रहा है। मिट्टी भी हो। तूफान है। उस्मान, बाहर मौसम देखो, जल्दी से निकल के बाहर, जल्दी से निकल के देखो। अंदर बनने का जहां भी हो बाहर निकल के मौसम देखो बाहर। नहीं देखो, नहीं देखो। नजर आया कुछ चारों तरफ? बेटा अब अंदर आया हो इससे पहले की वाट लगे। पता नहीं क्या है ये धूल का है। हाँ ये हमारी तरफ आ रहा है, अभी पता नहीं क्या। पास में ही हमारे को। लाइटें जल गई ऑटोमेटिक। कट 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 कट। इसकी स्पीड देखो कितनी है। लाइफ में ऐसी चीज देखी। बना मूवी पे रुक जाओ। बना, इससे बना, पूरा क्लिप है। ये ले, बीड़ी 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 पी रहा है कोई और। देख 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 देख। अब आई हवा, देखो बहुत तेज आ रही है हवा। हवा भी है। बंदर आया और गड्ढा गया। इससे बचना चाहिए कि तूफान तो नहीं नहीं, भवंडा बन रहा है। बिल्कुल खत्म, अंधेरा हो गया। वहाँ का मौसम देखो। क्या करना पूरी गिरी दो, धुआं गिर रहा है। इसलिए इतना परेशानी क्यों है अब भाई धूल क्या अब आने अंदर आया। गाड़ी लॉक करो। आ जाओ गाड़ी लॉक। ओ मेरी साइड के आगे चलो, अंदर चलो, अंदर चलो। खिड़कियां बंद करो, खिड़कियां बंद करो। फिट कितनी की आती है। वो अंदर की देखो दानिश, अंदर की। बहुत ही डेंजर है यार, डेंजर। विंडो देखो अपनी बने कि नहीं। बंद है। तो किसा हो गया, तो लाल हो गया बिल्कुल सडनली। लाल लाइट की वजह से बाबे को बाहर निकल के देखो, हमने रहा हो गया। मेरे भी